अस्सलामुअलैकुम, साजिदा मुजीब का सलाम। आज आपके साथ जो रेसिपी शेयर कर रही हूँ वो है चिकन या मुर्ग बिरयानी। आइए देखते हैं किस तरह से बनाई है। ये है मेरे पास 6 अदद प्याज स्लाइस की हुई। इनको मैं यहाँ पे लाइट गोल्डन ब्राउन करूँगी। प्याज का कलर चेंज हो चुका है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ 1 टेबल स्पून अदरक लहसुन। इसको चलाएंगे। इसके साथ ही डाल दूँगी ये हरी मिर्चें 6 अदद, और मैं इसमें डाल दूँगी ½ kg ये चिकन। इसको भी इसके साथ भून लेंगे। चिकन को इतना भून लेंगे ताकि इसका कलर चेंज हो जाए। इसकी अच्छी सी भुनाई कर रहे हैं यहाँ पे। अब मैं डाल दूँगी इसके अंदर ये आलू। इसके 4 अदद आलू डालेंगे मैंने, 6 अदद टमाटर डाल देंगे, और ये बिरयानी मसाला, इसकी रेसिपी आपको मेरे यूट्यूब चैनल पे मिलेगी। और ये 1 कप दही ये भी डाल देंगे। इनको अच्छे से यहाँ पे मिक्स करेंगे। अब मैं डाल रही हूँ इसमें नमक हस्बे ज़रूरत। मैं तो इसमें 1 टेबल स्पून डाल रही हूँ, जितनी ज़रूरत पड़ेगी उतना डालेंगे। अब इसको मैं लो फ्लेम पे आधे घंटे के लिए यहाँ पे रखूँगी। व्यूअर्स, आधा घंटा हो चुका है। देखिए इसका जो ये ऑयल है ये ऊपर आ रहा है। अब हम इसको थोड़ा चलाएंगे। यहाँ पे बिरयानी का सालन तैयार हो चुका है, और यहाँ पे मैं चावलों को बॉईल कर रही हूँ। डालूंगी इसमें पहले थोड़ा सा सालन, उसको फैला देंगे। अब डाल देंगे ये चावल। अब इनके ऊपर मैं डाल दूंगी ये पूरा सालन जो मैंने बनाया है। सालन को फैला दिया। अब ये चावल भी इसके ऊपर डाल देंगे, इसको भी फैला देंगे। अब ये थोड़े से पुदीने के पत्ते ये लगा देंगे, और इसको 10 मिनट के लिए मैं ढक के रखूँगी। फिर इसको डिश आउट करेंगे। ये आ चुका है, इसको मिक्स कर रहे हैं यहाँ पे, और इसको हम डिश आउट करेंगे। ये चिकन की बिरयानी बिल्कुल तैयार है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो इसको लाइक और सब्सक्राइब करें। साजिदा मुजीब को इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।